जय हो गणेश भगवान के, जय गणेश आय नमः, जय हो जय भगवती की। अर्घ्रस्तोत्र नमस्कार। नमस्कार देवी जयंती महारानी श्री मंगला काली दुर्गा भवानी, कृपालनी और भद्रकाली क्षमामा शिवा धात्री श्री स्वहरमामा। नमस्कार चामुंडे जगतारिणी को, नमस्कार मधु कैटभ संहारिणी को, नमस्कार ब्रह्मा को वर देने वाली और भक्तों के संकट को हर लेने वाली। तो संसार में भक्तों को यश दिलाए, तो दुष्टों के पंजे से सबको बचाए। तेरे चरण पूजूं, तेरा नाम गाऊं, तेरे दिव्य दर्शन को हर दिशे चाहूं। मेरे नैनों की मैया शक्ति बढ़ा दे, मेरे रोग संकट कृपा कर मिटा दे। तेरी शक्ति से मैं विजय पाता जाऊं, तेरे नाम के उसको फैलाता जाऊं। मेरी आन रखना, मेरी शान रखना, मेरी मैया बेटे का तुम ध्यान रखना। बनाना मेरे भाग्य दुख दूर करना, तू है लक्ष्मी मेरे भंडारे भरना। नै निराश दर से मुझे तुम लौटाना, सदा वैरियों से मुझे तुम बचाना। मुझे तो तेरा बल है विश्वास तेरा, तेरे चरणों में है नमस्कार मेरा। नमस्कार परमेश्वरी इंद्राणी, नमस्कार जगदम्बे जगकी महारानी। मेरा घर गृहस्थी स्वर्ग सम बनाना, मुझे नेक संतान शक्ति दिलाना। सदा मेरे परिवार की रक्षा करना, ना अपराधों को मेरे दिल में ही धरना। नमस्कार और कोटि प्रणाम मेरा, सदा ही मैं जपता रहूं नाम तेरा। जो स्तोत्र को प्रेम से पढ़ रहा हो, जो हर वक्त स्तुति तेरी कर रहा हो, उसे क्या कमी है जमाने में माता। भरे संपत्ति कुल खजाने में माता, जिसे तेरी कृपा का अनुभव हुआ है, वही जीव दुनिया में उज्जवल हुआ है। जग जननी मैया का वरदान पाओ, चमन प्रेम से पाठ दुर्गा का गाओ। सुख संपत्ति सबको मिले, रहे क्लेश ना लेश, प्रेम से निश्चय धार कर पढ़े जो पाठ हमेश। संस्कृत के श्लोकों में गूढ़ है रस लवलीन, ऋषि वाक्यों के भावों को समझे कैसे दीन। अति कृपा भगवान की चमन जबी हो जाए, पढ़े पाठ मन कामना पूर्ण सब हो जाए। जय हो माता की। किलक स्तुत्र। मार्कंडे ऋषि वचन उचारी, सुनने लगे ऋषि बंचारी। नीलकंठ कैलाश निवासी, त्रिनेत्र शिव सहज उदासी। कीलक मंत्र में सिद्धि जानी, कलयुग उल्ट भाव अनुमानी। कील दियो सब यंत्र मंत्र, तंत्र नी शक्ति कीन प्रतंत्र। तेहि शंकर स्तोत्र चंडिका राख्यो, गुप्त काहु सिना कहा। फलदायक स्तोत्र भवानी, कीलक मंत्र पढ़े नर ज्ञानी। नित्य पाठ करे प्रेम सहित जो, जग में विचरे कष्ट रहित हो। ताके मन में भय कहीं नाही, सिंधु कास्तर लोक की माही। जन्म जन्म के पाप यह भस्म करे पल माही। दुर्गा पाठ से सुख मिले, इसमें संशय नाही। जीवत मन वांछित फल पाए, अंत समय फिर स्वर्ग सिधाए। देवी पूजन करे जो नारी, रहे सुहागिन सदा सुखारी। सुतवित संपत्ति सगरी पावे, दुर्गा पाठ जो प्रेम से गावे। शक्ति बल से रहे अरोगा, जो विद देवे असंयोगा। अष्टभुजी दुर्गा जगतारिणी, भक्तों के सब कष्ट निवारणी। पाठ से गुण पावे गुणहीना, पाठ से सुख पावे अति दीना। पाठ से भाग लाभ यश लेही, पाठ से शक्ति सब कुछ देही। अशुद्ध अवस्था में ना पड़ियो, अपने संग अनर्थ न करियो। शुद्ध वस्त्र और शुद्ध नीत कर, भगवती के मंदिर में जा पढ़े। प्रेम से वंदना करे मात की, हो जाए शुद्ध महापात की। नवरात्र घी तो चला के, विनय सुनाए दीप जला के। जगदाता जगजननी जानी, मन की कामना कहे बखाने। दुर्गा स्तोत्र प्रेम से पढ़े सहित आनंद, भाग्य उदय हो चमन के, चमके मुख समचंद। मुझ पर दया करो जगजननी, सब अपराध क्षमा कर दो। शारदा माता बुद्धि दो, माँ लक्ष्मी भंडारे भर दो। आवाहन विसर्जन पूजा कुछ भी करना जानो ना। कर्म कांड भक्ति के मंत्र क्या है यह पहचानो ना। मैं अपराधों सहित भवानी, शरण तुम्हारी आया हूँ। अज्ञानी बालक को बख्शो, ताती तेरा जाया हूँ। प्रकट गुप्त जो ओगन हो गए, उन पर ध्यान न धरना माँ। पाठ चमन मैं करूँ तुम्हारा, आशा पूर्ण करना माँ।
फिर दुर्गा स्तुति पाठ आरंभ। प्रथम अध्याय। बंदो गोरी गणपति शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों की रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लेखनी का वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विपन्न कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। बंधु संत समाज को बंधु भक्तन बेख, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति की वंदना करके शीष निवाऊं, सप्तति के पाठ की सरल भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करें विद्वान सब जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक चमनादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कलयुग कपट क्यों निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा। चिंता अगन में निश्चिंत रही, प्रभु का सिमरण कब हो न करही। यह स्तुति लिखी तिनके कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण। मारकंडे ऋषि करे बखाना, सुत सुनई लावे निज ध्याना। स्वारो चिप नामक मनंतर में, सुत नामी राजा जगभर में। राज करत जब परी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचवन बांट्यो सभी खजाना, राजन मरमी है वन में जाना। सुने खबर अति भयो उदासा, राज पाठ से हुआ निराशा। भटकत आयो एक वन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाही। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सूर्त वहाँ बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान, चुपके आश्रम से निकल पहुँचा वन में यान। मन में शोक अति उपजाए, निज नैनन से नीर बहाए। पूर्व ममता अति ही दुख लागा, अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विदना मोहे भयो विपरीता, निश्चिन रहूं विपन भय भीता। देव करोगे कबहू सहाय, काटो विपत मेरे सिर आई। सोचत सोच रहे हो बुआला, आयो वैश्य ते ही काला। कितिन राजा को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कहो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण दो बतलाए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों बन में आए। आह भरी उस वैश्य से बोला हो बेचैन, सुमरन करनी के दुख का भर आए जल नैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत ने घेरी। घर से धक्के खा बन आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी सज्जन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभागे। संबंधी सज्जन सब त्यागे, दुख पावे के जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममता वश हरदम कर पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना ना आए मुझे आराम। सूर्त ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा हुआ, ममता तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर नवा कर बचनिये सुनाए। ऋषि राज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्व सर्व है जो, फिर खान किया खान तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों यह घबराता है। हमारा यह मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों लगा लीजिएगा। विनती उनकी मान कर मेधा ऋषि सुजान, उनके धीरज के लिए कहें यह आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदायी, सदर है जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वश पावे दुख सर्वा। गृह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर ना छूटे, इसके कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ी चोग चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डोमिए राजा रानी। ममता ने जग को बोराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सिर पे विपता भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार,
मात पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसने वे आराम। भगवान विष्णु की शक्ति है भक्तों की खातिर भक्ति है, महामाया नाम धराया है भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है प्राणियों को बेबस करती है, यह शक्ति मन भरमाती है यह ममता में फंसाती है। जय जिस पर कृपा करती है उसके दुखों को हरती है, जिसको देती वरदान है यह उसका करती कल्याण है यह। यही विद्या कहलाती है अविद्या भी बन जाती है, संसार को तारने वाली है यही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालक है यह सुख कुल सृष्टि की पालक है। ऋषि से पूछा राजा ने कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले सुनो ध्यान से, मगन निद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष सैया पे वो, असुर मधुकट वहाँ प्रगटे दो। शरण मैल से लेकर प्रभु की जन्म, लगे ब्रह्मा जी का वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मगन मन ब्रह्मा स्तुति करी कि इस योग निद्रा को त्यागो हरी। कहा शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति, तू सवित्री संध्या विश्व आधार, तू है उत्पत्ति पालन व संहार। तू तेरी रचना से ही है संसार है, किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तव चरण ध्याऊं, तुम्हारी कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धान विविध शरीर कराए। तुम्हारी स्तुति की न जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधु कैट मोहे मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्रों से हट जाओ, शेष सैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुनो स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। योग निद्रा के हटते ही प्रभु उघाड़े नैन, मधु कैटब को देख कर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा अंश है मार सके ना कोई, मुझसे बल अजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे करने दैत्य संहार, पराक्रमी योद्धा लड़े वर्षों 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए, बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे सुनो विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं मांगो कुछ वरदान। प्रभु से कोतक कर रहे बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो वचन मुझे यह दो। वचन वध्य वह राक्षस जल को देख अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उच्चार। जल ही जल चहु और है ब्रह्मा कमल विराज, मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध की जो उस जगह पे जलना जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे दिया लिटाए। चक्कर सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देख प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला यह अध्याय, चवन पाठ कारण लिखा सहजे शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति के गुणगान, रिधि सिद्धि नवनिधि दे करे दाती कल्याण। जय हो माता। दूसरा अध्याय अगली वीडियो में करेंगे। जय हो माता।